हेलो भाई लोगों, आज हमने बनाया i5 6th जनरेशन विद 8 GB रैम 512 GB SSD। और ये थोड़ी पूजा कर ली पापा ने। सुबह सुबह आए थे कस्टमर तो उन्हें स्टडी के लिए चाहिए था। इसमें हमने डाली विंडो 11 ऑपरेटिंग सिस्टम, जिसमें हमने 2019 का एक्टिवेटेड ऑफिस डाला, कभी ख़राब नहीं होगा। इससे फिर हमने असेंबल करा बहुत अच्छी तरीके से, साफ़ सुथरी तरीके से। फिर हमने इसे लैन केबल से कनेक्ट करा अपडेट के लिए। अपडेट बहुत ज़रूरी है, इंटेल के ग्राफिक्स आने चाहिए। फिर हमने इन्हें साथ में दी एसर की LED 22 इंच की 100 हर्ट्ज़ की। ये देखिए बहुत बढ़िया LED है।